सर्दी खांसी जुकाम का घरेलू उपचार। मौसम जब बदलता है तो सर्दी जुकाम आम इंसान को सभी को हो ही जाता है। तो उसके घरेलू उपचार हैं जो हम घर में ही कर सकते हैं। जैसे सर्दी हो गई तो हल्दी का दूध पी लो। हल्दी के दूध का आपको पता ही है, हल्दी का दूध पीते हैं हम तो उससे सर्दी और जुकाम ठीक हो जाता है। हल्दी का पानी पी लो। पानी को गर्म करो थोड़ा गुनगुना, उसको उतार के 1 चम्मच हल्दी मिलाओ पाउडर उसमें और उसको पी जाओ। उससे भी सर्दी और जुकाम ठीक होता है। खांसी खांसी भी हो जाती है इंसान को। खांसी का भी देसी उपचार है। जैसे पान का रस, अदरक का रस बराबर मात्रा में लो, उसको गर्म करो और उतारने के बाद उसमें शहद मिला के उसको पी जाओ। खांसी ठीक हो जाएगी। इससे खांसी ही नहीं बल्कि सर्दी भी ठीक होती है। और खांसी कई बार सूखी खांसी भी होती है, कफ बनता है। कई बार तो खांसी इतनी तेज हो जाती है कि आदमी को सांस ही नहीं आता, 2-3 मिनट तक उसकी सांस फूल जाती है, खांसता ही रहता है। तो उसका भी देसी उपचार है। अदरक का टुकड़ा लो, उसको चिमटे से पकड़ के गैस पे भूनो। उसको भूनने के बाद पिसी हुई जो हल्दी होती है, हल्दी पाउडर, उसमें डाल दो। उसमें आप डालोगे तो उस टुकड़े में हल्दी तो लगेगी। उसके बाद उस टुकड़े को उठा के मुंह में दो, उससे भी खांसी ठीक हो जाएगी तुरंत। तो खांसी के और भी उपचार हैं। खांसी का इलाज बहुत है घरों में। आदमी मान लो इस पे ध्यान देगा तो बहुत उपचार है खांसी के लिए। आप अनार है, अनार को गर्म करके पी लो। मतलब जैसे उसके दाने निकालो, उसका रस निकाल के उसको गर्म करो और उसके बाद उसको पी जाओ। उससे भी खांसी ठीक हो जाएगी। काली मिर्च, काली मिर्च के 2 टुकड़े लो, वो पीसी, उनको दबाओ मुंह में, उससे भी तुरंत खांसी ठीक हो जाएगी। ये भी देसी उपचार है। उसके बाद एक और तरीका है, दालचीनी का टुकड़ा है, उसको मुंह में ले लो, उससे भी खांसी ठीक हो जाएगी। तो कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं।